टॉप 10 अमेजिंग फैक्ट। नंबर 1, दुनिया में सबसे सस्ता सोना दुबई और लंदन में मिलता है। नंबर 2, आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में सबसे ज्यादा चोरी चिल्ली देश में होती है। नंबर 3, हीरो की खान सबसे पहले भारत में ही पाई गई थी। नंबर 4, दुनिया का लगभग 20% साफ पानी कनाडा की झीलों में है। नंबर 5, पहली अलार्म घड़ी सुबह 4 बजे ही बजती थी। नंबर 6, आपको पता है कौवा भूटान देश का राष्ट्रीय पक्षी है। नंबर 7, चांद पर सबसे पहले पानी भारत ने खोजा था। नंबर 8, संसार में 2/3 लोग ऐसे हैं जिन्होंने कभी बर्फ नहीं देखी है। नंबर 9, दुनिया का सबसे खूबसूरत पक्षी गोल्डन फिसेंट नामक पक्षी है। नंबर 10, संसार के सबसे 3 धनी परिवारों के पास 48 गरीब देशों की कुल संपत्ति से अधिक धन है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी अमेजिंग फैक्ट वीडियो के साथ।